बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ जो रेमेडी शेयर करूंगी वो है कफ रिलीफ कैंडी। ये होममेड कफ रिलीफ कैंडी है। ये जो कैंडी है ये हम घर में तैयार करते हैं और ये तकरीबन इसके 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल से ही जो है वो आपको खांसी से काफ़ी रिलीफ मिलेगा। ये जो कैंडी है ये बच्चे बूढ़े हर उम्र के जो लोग हैं वो इस कैंडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। और तकरीबन जब मेरे अपने बेटे को भी खांसी का काफ़ी ज़्यादा मसला हो जाए तो मैं उसको यही जो है होममेड कफ रिलीफ कैंडी जो है वो घर पर ही बना के देती हूँ और 2 से 3 मरतबा के इसको इस्तेमाल से ही उसको जो है वो खांसी में काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। चलें, साथ ही साथ मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर आने पर इसको जो है वो लाइक करें। और इस कैंडी में जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होंगे चलिए वो अब आपको मैं बताती हूँ। इसके लिए हमें 2 इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहले है देसी घी। अमूमन हर घर में ही तो देसी घी जो है वो मौजूद होता है। आपने लेना है तकरीबन 1.5 टेबलस्पून देसी घी और 1 टेबलस्पून जो है वो आपने शुगर ले लेनी है। अगर आप शुगर की जगह शक्कर भी इस्तेमाल कर लें तो वो भी कोई मसला नहीं है। चलें, रेमेडी स्टार्ट करने से पहले जो है हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे। अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है। फ्लेम जो है वो आपने बिल्कुल लो पे रखना है, जिससे जो है वो हमारा देसी घी जो है वो जल ना जाए। और ये जो रेमेडी है ये आपने लो फ्लेम पर ही तैयार करनी है। इसमें सबसे पहले हम जो डालेंगे वो है 1.5 टेबलस्पून देसी घी का। अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो 1.5 टेबलस्पून जो है वो देसी घी वो हमने फ्राई पैन में जो है वो ऐड कर लिया है। जैसा ही ये गर्म होने लगे तो इसमें हम जो है 1 टेबलस्पून शुगर ऐड कर देंगे। 1 टेबलस्पून जो है वो शुगर हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसको अच्छी तरह हम मिक्स करते रहेंगे। और ये जो रेमेडी है ये आपने बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है वो रेडी करनी है। अगर आप थोड़ा सा वो मीडियम या हाई करेंगे तो हमारी जो शुगर है या जो शक्कर होगी वो हमारी टोटली जो है वो जल जाएगी। इसलिए आपने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है वो रेडी करनी है। ये जो कैंडी है ये आपके बच्चे जो हैं वो बहुत ही खुश होके खा लेंगे और बिल्कुल ये कैंडी की तरह ही बनती है। और एंड पे मैं आपको दिखाऊंगी कि ये बिल्कुल कैंडी की फॉर्म में आ जाएगी। पैन में ये देसी घी डालने के बाद जब ये जो है ये आपने देखेंगे कि लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी कि बिल्कुल कैंडी की तरह ही बनती है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि चीनी का जो कलर है वो चेंज होने लग गया है और ये ब्राउन कलर में हो जाएगी। और जो आपने इसमें जो है वो चम्मच जो है वो चलाते रहना है ताकि जो वो हमारी जो चीनी या शुगर है या शक्कर है वो जले ना, क्योंकि इसमें जो है वो जलने का भी काफ़ी ख़तरा होता है। जैसे जैसे ये कुक होती जाएगी तो ये कैंडी की फॉर्म में आती जाएगी।
जैसा कि आप देख रहे हैं, जो हमारा देसी घी है वो जो है वो निकलने लग गया है और हमारी जो चीनी है वो पिघल कर इस फॉर्म में आ रही है। चीनी जो है वो हमारी बिल्कुल मेल्ट होके कैंडी फॉर्म में आ जाएगी। ये जो रेमेडी है ये मैं टोटली जो है वो कहीं से भी कटिंग करके नहीं बना रही, ये मैं टोटली जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ताकि आपको भी बनाने में कोई भी किसी किस्म की प्रॉब्लम ना हो। अब जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि जो चीनी है वो हमारी टोटली मेल्ट हो चुकी है और जो वो हमारा देसी घी था वो भी सेपरेट ही है। और ये देखिए चीनी का जो कलर है वो मेल्ट होके ब्राउन कलर में हो गया है। जब आपको लगे कि जो हमारी जो चीनी है उसका कलर ब्राउन हो चुका है तो आपने फ्लेम को ऑफ कर देना है और जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी ये कैंडी की फॉर्म में आ जाएगी। अब ये जो हमारी जो कैंडी है वो टोटली रेडी हो चुकी है। इसके बाद जो हम फ्लेम है उसको ऑफ कर देंगे। अब मैंने जो है फ्राई पैन में से जो है वो इसको निकाल के एक साइड पे निकाल लिया है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल जो है वो कैंडी की तरह रेडी हो चुकी है। और इस रेमेडी से जो है मुझे पूरी उम्मीद है आपको खांसी में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा और आगे मज़ीद लोगों तक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।